मालिक को थोड़ा सा गलती हो गई। अरे बाप रे, ऐसा मत करो मेरी जान। गाड़ी स्टार्ट कर। अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। तेरी कसम मेरी जान अब अकेला ही जी लेंगे, तेरी कसम मेरी जान अब अकेला ही जी लेंगे, बस तेरे सिवा किसी और को नहीं देखूंगा। हेलो।